रम के फायदे जानकर आप भी हैरान रह जाएंगे। बीमारियों से बचने के लिए रामबाण इलाज है ये रम, क्योंकि रम सिर्फ शराब नहीं है बल्कि एक दवा का काम करती है। रम में कुछ ऐसे पोषक तत्व पाए जाते हैं जिससे बीमारियां हमसे कोसों दूर भागती हैं। रम पीने से मांसपेशियों में होने वाले दर्द से राहत मिलता है। खास करके बुढ़ापे में रम का सेवन मांसपेशियों को और भी ज्यादा मजबूत करता है। रम में मौजूद कुछ पोषक तत्व शरीर में रोगों से लड़ने की क्षमता को बढ़ाते हैं। यह दिल की बीमारी में भी बहुत असरदार है। हार्ट अटैक से लेकर कैंसर तक का खतरा भी रम से दूर भाग जाता है। रम के सेवन से शुगर की समस्या भी दूर हो जाती है। नींद बहुत अच्छी आती है और मानसिक शांति भी मिलती है। लेकिन इस बात का ध्यान रहे कि रम का सेवन कम मात्रा में करना है और अपने शरीर के अनुसार ही करना है। ऐसी और जानकारी के लिए हमें फॉलो करें।